इस प्रकार पर लाकर तुम्हें छोड़ दिया। मेरे दुकान, मेरा धंधा, मेरे लिए सब कुछ है। असला भटकने से मेरे इतने सालों का जमा है धंधा, पर मैं पत्थर तर महल की तरह बिखर गया, पर मैं उसे बचाने के लिए कुछ नहीं कर पाता। मेरा इलेक्ट्रॉनिक्स सुपर दुकान नहीं मेरी पहचान है। उसकी वजह से मैंने मार्केट में इतनी इज्जत, इतनी शोहरत कमाई। अब वो ही नहीं रहेगी तो उसके साथ साथ मेरी भी पहचान मिट जाएगी। हे प्रभु, कुछ कीजिए।